तो दोस्तों यहाँ पर मेरे सामने आप देख पा रहे होंगे जो हमारा टेबल फैन देख पा रहे होंगे। ये जो टेबल फैन आप देख पा रहे होंगे, ये टेबल फैन हमारा लगाने के बाद जो टेबल फैन हमारा रन नहीं कर रहा है और इसमें से हमारा जो हमिंग साउंड निकल रहा है। मतलब जो हमारा को मतलब इस टेबल फैन की जो मोटर है वो हमारा वाइब्रेट कर रहा है, मतलब ये हमारा घूम नहीं रहा है। तो इसी प्रॉब्लम में जब भी हम फंसते हैं तो हम पहले किस चीज़ को टेस्ट करते हैं। जो हमारा जो टेबल फैन की जो मोटर में जो हमारा कैपेसिटर लगा होता है, तो हम सोचते हैं ये जो कैपेसिटर है वो हमारा ख़राब हो चुका है। तो इस वाले टेबल फैन में ऐसा कुछ भी ऐसा प्रॉब्लम नहीं है। तो मैंने कैपेसिटर को निकाल के मैंने प्रॉपर्ली चेक किया। कैपेसिटर जो है वो हमारा पूरी ठीक है। मैंने इसको सीरीज बोर्ड की मदद से मैंने प्रॉपर्ली टेस्ट किया। इसके बाद जो कैपेसिटर है वो देखने को मुझे सही लगा। तो देखिए यहाँ पर इसमें तो कैपेसिटर भी सही है, तो इसमें दिक्कत क्या है। तो देखिए यहाँ पर इसकी जो वाइंडिंग है, यहाँ पर आप देख सकते हैं इसकी जो वाइंडिंग है वो बिल्कुल सही है। तो मैंने इसको वाइंडिंग को भी प्रॉपर्ली चेक किया, बेहतर क्वालिटी की वाइंडिंग किया गया है। तो देखिए अब तो यहाँ पर तो प्रॉब्लम कहाँ है। तो देखिए यहाँ पर आप जो इसका जो अंदर की जो शाफ्ट यहाँ पर देख सकते हैं, ये बहुत ही ज़्यादा हीट हो चुका है। और इसमें जो बुशिंग यहाँ पे लगा हुआ है, जो आपको यहाँ पे अंदर की हालत दिखाता हूँ, देखिए यहाँ पर। तो इसमें जो देखिए यहाँ पर मतलब बहुत ही ज़्यादा डैश पड़ गए, मतलब इसमें हमारा कार्बन हो गए। तो इसके कारण से यहाँ पर हमारा मतलब ये जो रोटर है वो हमारा घूम नहीं पा रहा है। तो इसमें हम क्या कर देंगे, यहाँ पर हम ग्रीज लगाएंगे। ग्रीज तो आपके पास ग्रीज है तो अच्छा है, तो नहीं तो यहाँ पर मतलब ऑयल डाल सकते हैं। तो मैं यहाँ पे ग्रीजिंग कर दूंगा प्रॉपर्ली। ग्रीजिंग करके मैं इसको फिट करके मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। हमारे जो इस टेबल फैन में बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम आता है। सामने भी एक बुशिंग यहाँ पे लगा हुआ है, आप देख सकते हैं। ये वाला बुशिंग को मैंने चेक किया, ये वाले सही है, लेकिन इसमें हमारा कार्बन होने के कारण से ये हमारा काम नहीं कर रहा है। तो हम इसमें मतलब ग्रीजिंग करके मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। तो अब देखिए यहाँ पर मैंने इस बुशिंग पे भी थोड़ा सा यहाँ पे ग्रीज लगाया। देखिए आप यहाँ पर देख होंगे। तो अब यहाँ पर ये हमारे शार्ट में मैंने ग्रीज लगाया। अब यहाँ पर इसके जो बुशिंग के अंदर में भी मैंने यहाँ पे ग्रीज प्रॉपर्ली लगा दिया। तो आपको यहाँ पे प्रॉपर्ली जूम करके दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पर इसमें भी मैंने प्रॉपर्ली ग्रीस डाल लिया। तो अब इसमें भी डाल दिया। अब यहाँ पर हम इसको इस वाले मतलब इस वाले कवर को मैं फिट करके मैं आप लोगों को दिखाऊंगा हमारा जो टेबल फैन है वो हमारा रन कर रहा है या फिर नहीं। तो अब यहाँ पर रन करना चाहिए, तो मैं यहाँ पर चेक करके आप लोगों को दिखाऊंगा। तो अब देखिए यहाँ पर मैंने इसको प्रॉपर्ली यहाँ पे फिट कर लिया। देखिए पहले तो हमारा यहाँ पर जो इसका ब्लेड है वो हमारा प्रॉपर्ली यहाँ पे गुम नहीं रहा है। देखिए तो मैंने इसको प्रॉपर्ली यहाँ पे ग्रीस करने के बाद अच्छे से यहाँ पर जो नाट था इसको मैंने प्रॉपर्ली टाइट किया। इसके बाद मैंने इसको पूरा फिटिंग कर लिया। अब यहाँ पर देखिए हम इसको सीरीज में पहले सप्लाई देंगे। देखिए तो यहाँ पर सीरीज लैम्प यहाँ पे ग्लो होना चाहिए। देखिए तो अब यहाँ पर जो हमारा पंखा है वो हमारा मतलब स्लो स्पीड में हमारा घूम रहा है। तो हम यहाँ पर लाइन को यहाँ पे डायरेक्ट करेंगे। देखिए तो देखिए यहाँ पर जो हमारा पंखा है वो हमारा फुल स्पीड में हमारा घूमने लग गए। तो इसमें जो मेन जो बेसिक प्रॉब्लम था वो हमारा इसका जो बुशिंग है वो हमारा जाम था। इसके कारण से हमारा जो टेबल फैन है वो हमारा रन नहीं कर रहा था। तो इसमें जो प्रॉब्लम था मैंने इसको रिपेयर कर लिया। तो चलिए आज के लिए इतने, मिलते हैं आने वाले वीडियो के साथ।